अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, खुश होंगे। हाँ, आज जो है ना हम लोग शो में जा रहे हैं, बर्ड्स का जो मुकाबला था उसमें हम जा रहे हैं, तो आप हमारे साथ ही रहिएगा। मेरे ब्लॉग को ज़रूर से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब मेरे चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़। अभी रुको, मेरे साथ ही रहना। लाहौर भी जो आया है शो में पार्टिसिपेशन के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह उनका बर्ड आया है, तो उनके लिए ज़्यादा एप्रिसिएशन करनी चाहिए। ये फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री है कि कराची से बर्ड पार्टिसिपेशन के लिए चैंपियन सेक्शन में बर्ड थर्ड आया है, बॉक्स नंबर 388। सेकंड बर्ड जो आया है वो बॉक्स नंबर 374 आया जी। ग्रीन में चैंपियन सेक्शन में जो सेकंड बर्ड आया है वो बॉक्स स्ट्रक्चर अच्छा है, नेक एरिया अच्छा है जो फर्स्ट आया। बाकी भी इसी तरह के पॉइंट्स हैं, लेकिन कहीं कहीं हमें एज जजिंग जब हम कर रहे होते हैं तो फर्स्ट सेकंड थर्ड करना पड़ता है। तो और तो के सारे बर्ड अच्छे स्टांस पे ये थोड़ा अच्छा आउट कर रहा है। थैंक यू सो मच, थैंक यू। स्क्रीन पे बर्ड देखे जा सकते हैं जी, बॉक्स नंबर 2 पे बर्ड 334 गिविंग काउंटर पे हमें अगली क्लास जो है वो क्लास total 6 birds which we have searched together with class second and third. यहाँ पे जो है ना जजमेंट हो रही है, बर्ड्स को जज कर रहे हैं कि कैसा है खूबसूरती वाइज, और भी काफ़ी चीज़ें मैं आप लोग को दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं, ये जज नई मंदिर बर्ड यहाँ पे जज है। इन बर्ड्स को पोजीशन मिल चुका है। हमारा चैंपियन सेक्शन है जो कि अभी तक हुआ नहीं, वो इसके बाद ब्लू का यू किस तरह जज हो जा रही है। आखिरी